हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल रसबेरी क्रिएटर। और आज हम बनाएंगे प्याज का सुरुआ। ये विंटर सीजन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर कफ एंड कोल्ड है तो उसमें ये बना के खा सकते हैं। ये बहुत कफ एंड कोल्ड में बहुत रिलीफ देता है। तो प्याज का सुरुआ बनाने के लिए हमें चाहिए प्याज। मैंने प्याज को पहले साफ़ करके धुल के कट कर लिया है। इसे बारीक कट करना है ऐसा। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है गरम मसाला, धनिया जीरा पाउडर है और थोड़ा सा गरम मसाला है और दालचीनी पाउडर है, धनिया पत्ती है, हींग है, यहाँ पे 2 हरी मिर्च है, काली मिर्च है, 1 इलायची है, हरी इलायची, और ये 2 लौंग है, जीरा है, लहसुन और तेज़पत्ता को छोड़ के बाकी ये सारी चीज़ें हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो पहले इसका पेस्ट बना लेते हैं, फिर बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। अब हम कढ़ाई रख देंगे गैस पे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गर्म होने को रख दिया है और अब हम इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। आप किसी भी ऑयल में बना सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा होता है। और इसमें हम डालेंगे 1 से 2 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। ऑयल डालने के बाद ऑयल गर्म होने देंगे और जब गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे प्याज। बस ऑयल गर्म हो चुका है, अब इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे और तब तक इसे ऐसे ही भूनना है जब तक कि ये ब्राउन ना हो जाए। तब तक इसे इसी तरीके से भूनना है और ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का ही करना है। तो बस इसे ऐसे चलाते हुए ब्राउन कर लेंगे, अच्छी तरीके से भून लेंगे लगातार चलाते। ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, ऑयल कम डालना है। और ये ध्यान रखें कि मस्टर्ड ऑयल में ही बनाएं, क्योंकि इसमें बनाने से ज़्यादा अच्छा होता है और ये ज़्यादा इसके मस्टर्ड ऑयल के बेनिफिट्स भी होते हैं। तो मस्टर्ड ऑयल में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बस ऐसा ही चाहिए जैसा ये अभी दिख रहा है, ज़्यादा इसे भूनना नहीं था। तो बस इसे अब निकाल लेंगे। और इसी कढ़ाई में अब हम डालेंगे मेथी दाना। और मेथी दाना डालने के बाद इसमें फिर से हम डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। 2 से 3 टेबलस्पून डालना है। अब मेथी दाना जब चटक जाएगा तब इसमें हम डालेंगे मसाला। पहले मेथी दाना चटकने देंगे इसे इसी तरह। और अब हम इसमें डाल देंगे पेस्ट किया हुआ मसाला जो बनाया हमने पेस्ट। और बस इसे अच्छी तरीके से 1-2 मिनट तक ऐसे चलाते हुए इसे थोड़ा सा भून लेंगे। इसमें ज़्यादा मसाला नहीं डालते हैं, थोड़ा सा बस गरम मसाला डालते हैं। ज़्यादा मसाला नहीं पड़ता कि सब्जी जैसा इसे नहीं बनाना है, गरम मसाला यूज़ करना है। और बस इसे ऐसे 2-3 मिनट तक भून लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे 1 तेज़पत्ता। पहले नहीं डालना है, इसको बाद में डालना है। इसे डालने के बाद ऐसे चलाते हुए थोड़ा सा भून लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे अदरक का पेस्ट। ऐसे अदरक का थोड़ा सा ऐसे कुटकुटा के डाल देंगे इसमें। ज़्यादा इसका फाइन पेस्ट बनाने का ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी आप डाल सकते हैं। इसे आप कट करके भी डाल सकते हैं और ऐसे थोड़ा सा इसको खलबट्टे में करके भी डाल सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जो आपको सही लगे आप वो करें। और बस अदरक डालने के बाद इसे ऐसे थोड़ा सा चला लेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे ये गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और थोड़ा सा डालना है कश्मीरी लाल मिर्च डालना है, बस ऐसे कलर के लिए डालना है, इसे तीखा नहीं करना है। और बस इसे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। और इसमें खुशबू इतनी अच्छी आती है, आप अगर ये बनाएंगे तो आपको भी बहुत पसंद आएगा। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। और वैसे भी आप खा सकते हैं, अगर किसी को कफ एंड कोल्ड हुआ है तो वो भी
इसे खा सकता है। ऐसा नहीं है कि इससे ही सही हो जाता है, दवा हमें लेना पड़ता है, लेकिन ये होम रेमेडीज़ के तौर पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और विंटर सीजन में वैसे भी अनियन अच्छा होता है, तो आप इसे बनाएं। और अब हम इसमें डालेंगे, ये पक चुका है, अब इसमें हम प्याज डाल देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। प्याज डालने के बाद नमक ज़्यादा नहीं डालना है, कम डालना है, क्योंकि प्याज जो है वो ऑलरेडी थोड़ा सा पक के कम हो चुका है। और तो प्याज उसमें नमक कम ही डालना है। और अब इसमें हम डालेंगे हींग। हींग का तड़का नहीं लगाएंगे, हींग इसमें अलग से ऐड करेंगे ऊपर से। हींग डालने के बाद हींग आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और अब इसे अच्छी तरीके से ऐसे चला देंगे, मिक्स कर देंगे। और 1 से 1.5 मिनट तक ऐसे चलाते हुए इसे पका लेना है। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और ऐसे चलाते हुए इसे थोड़ी देर पकाना है। इसमें से खुशबू बहुत अच्छा आता है और ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है हेल्थ के लिए, स्पेशली विंटर सीजन में। ये इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। और अब ये अच्छी तरीके से पक चुका है। इसमें पानी डाल देंगे हम। पानी मैंने इस कप से लिया है 1 कप, इसमें पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, कम ही डालना है। लिटपिटा सा होना चाहिए, ज़्यादा पानी नहीं, ज़्यादा कम पानी नहीं, ज़्यादा भी नहीं चाहिए पानी और बहुत कम भी नहीं चाहिए। और बस पानी डालने के बाद और बस इसे पानी डालने के बाद ऐसे 1-2 मिनट तक इसे पकाएंगे। ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी प्याज मैंने इसे भून लिया था, तो ये ऑलरेडी पक चुका है, इसलिए इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। इसे 2 मिनट तक, अप्रॉक्सीमेटली 2 मिनट तक इसे पकाना है। तो बस ढक के इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। इसका कलर आप देखिए बहुत अच्छा है, कलर इसका बहुत अच्छा आया है। ये पक जाएगा तो और भी अच्छा दिखेगा। और टेस्ट तो इसका बहुत लाजवाब होता है, बहुत टेस्टी होता है। आप इसे पूड़ी, रोटी, राइस के साथ खा सकते हैं। इसे हम चेक करेंगे। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा हुआ है। इसका पानी ज़्यादा नहीं डालना था, ऐसा ही डालना था। और ये बिल्कुल लिटपिटा सा हो चुका है। और बस गैस हम बंद कर देंगे। तो बस बन के रेडी है हमारा प्याज का सुरवा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती, जो मैंने कट करके पहले से ही रखा था। इसे हम ऐसे डाल देंगे। और बस इसे मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल के गार्निश कर लिया है। और इसे आप रोटी के साथ, पूरी के साथ, राइस के साथ या ऐसे भी आप खा सकते हैं। और बस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर वीडियोस एंड हिट द बेल आइकन फॉर नोटिफिकेशन। एंड बाय बाय, मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर।